क्या आपके बच्चे को बार बार टॉन्सिल्स का इन्फेक्शन हो जाता है या एडिनाइड्स की इन्फेक्शन हो जाती है, जिसकी वजह से आपका बच्चा मुंह से खराटे लेता है रात को सोते वक्त, सांस उसको मुंह से लेना पड़ता है, नाक उसका बंद रहता है या हर वक्त नाक भरा रहता है नज़ले की वजह से और सूं सूं करता रहता है, उसकी सुनने की हिस्स में कमी आ गई है और उसके बोलने में रुकावट पैदा हो गई है। अगर ऐसा है तो बगैर सर्जरी के आपका बच्चा मुकम्मल तौर पे शिफा याब हो सकता है। मैं आपको बताऊं कि बहुत सारे लोग हमारे पास परेशान हाल इस कैफियत को लेकर आते हैं कि हमारे बच्चा बिल्कुल ठीक बोलता था, लेकिन जब जब इसको इन्फेक्शन होता है तो बच्चे की समात मुतासर हो जाती है, इसके कानों में दर्द होना शुरू हो जाता है, इसका नाक बंद रहता है, सारी सारी रात खराटे लेता है और दूसरों को सोने नहीं देता और उसके साथ साथ बच्चा कमज़ोर होता जा रहा है, बच्चे को अक्सर बुखार हो जाता है। तो अमूमी तौर पर डॉक्टर एंटीबायोटिक्स का कोर्स करवाते हैं या फिर सर्जरी का मशवरा देते हैं। होम्योपैथी एक मुकम्मल साइंस है, होलिस्टिक हीलिंग है और बिल्कुल अल्टरनेटिव हीलिंग के तौर पर ये बेहतरीन तरीका इलाज है जिसमें हम बगैर सर्जरी के आपके बच्चे को मुकम्मल शिफा याबी की तरफ लेके जाते हैं। आप लोग जानते होंगे कि एडिनाइड्स या टॉन्सिल्स आपका फर्स्ट डिफेंस मैकेनिज्म है जो आपके बच्चे के जितने भी इन्फेक्शन होते हैं, बैक्टीरियल इन्फेक्शन, वायरल इन्फेक्शन जो कि नाक कान गले के ज़रिए अंदर जाते हैं, उनको ये रोकते हैं, जिसके नतीजे में बच्चे का पूरा सिस्टम जो है वो महफूज होता है, सिर्फ ये जगह मुतवरम हो जाती है। तो ऐसी सूरत में हम बच्चे की इम्यूनिटी को एम्पावर करके आपके बच्चे को अच्छी सेहत की तरफ लेके जा सकते हैं। आपके बच्चे की इम्यूनिटी जितनी एम्पावर होगी उतना ये टॉन्सिल्स का बार बार इन्फेक्शन कम होगा, उतना उसके एडिनाइड्स का मसला कम होगा और बच्चे की समात भी मुतासर नहीं होगी, बच्चे के कान भी मुतासर नहीं होंगे, जो हर वक्त वो नज़ला ज़ुकाम केरे का शिकार रहता है या नाक में उसकी रतूबात भरी रहती हैं, उससे भी जान छूट जाएगी। इलाज मुआवजा के लिए विज़िट कीजिए अनवार होम्योपैथिक क्लिनिक मुल्तान, गूगल पर आप सर्च कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट विज़िट कीजिए drAnwarHomeo.com।